I gave you my heart. हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और जैसा ये दिख रहा है, ये लोकेशन खगड़िया जंक्शन का है। 1 मार्च 2019 को इसका उद्घाटन हुआ था। नॉर्थ खगड़िया के लोगों को इससे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि टिकट लेने के लिए अब उनको मेन रेलवे स्टेशन के पार नहीं जाना होगा। इस साइड भी टिकट काउंटर है और यहाँ से टिकट लेकर के आराम से वो ओवर ब्रिज क्रॉस करके 1 नंबर पे जा सकते हैं। मेन रेलवे स्टेशन की अपेक्षा ये जगह काफ़ी बड़ा भी है और साफ़ सुथरा भी है। और 3 टिकट काउंटर है, ये साइड में दिख ही रहा है। और बैठने के लिए भी सेट्स भी दिया हुआ है।